नंबर 1, चमगादड़। चमगादड़ एकमात्र ऐसा पक्षी है जिसके उड़ने की आवाज़ नहीं आती है। नंबर 2, बाज। बाज एकमात्र ऐसा पक्षी है जिसकी नज़र सबसे तेज होती है। नंबर 3, टिटोनी। टिटोनी वह पक्षी है जो छूने मात्र से ही मर जाता है। नंबर 4, कौवा। कौवा सबसे होशियार पक्षियों में माना जाता है। नंबर 5, सबसे बड़ी चिड़िया के रूप में जिसे हम जानते हैं वो है शुतुरमुर्ग। नंबर 6, सबसे छोटी चिड़िया के रूप में जिसे हम जानते हैं वो है हमिंग बर्ड। नंबर 7, पिट्टा चिड़िया एकमात्र ऐसी पक्षी है जिसके 9 रंग के पंख होते हैं।